खारियां कैंट स्टेशन की बिल्डिंग। ये खारियां कैंट स्टेशन की बिल्डिंग। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों वेलकम टू पाक रेल टेक। पाक रेल टेक पे आने का शुक्रिया। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा ग्रीन लाइन और सर सैयद एक्सप्रेस, जो दोनों वीआईपी गाड़ियां, एक प्राइवेट गाड़ी है और एक रेलवे की गाड़ी है। दोनों का जब क्रॉस हुआ खारियां कैंट में तो कैसा था और किस गाड़ी को रोका गया और कौन सी गाड़ी जो है वो थ्रू। जी दोस्तों, ये खारियां कैंट का रेलवे स्टेशन है। आप प्लेटफॉर्म की हालत देख रहे हैं। यहाँ पे एक गाड़ी रुकती थी अवाम एक्सप्रेस, लेकिन अभी जो नया टाइम टेबल है उसमें अवाम एक्सप्रेस का भी स्टाफ जो है वो खत्म कर दिया गया। अभी गाड़ी यहाँ पे आकर रुकी है सर सैयद एक्सप्रेस, और अभी इसका क्रॉस है ग्रीन लाइन के साथ, जो कि इस्लामाबाद से लाहौर और देख रहे हैं कि ये लूप लाइन है। लूप लाइन और मेन लाइन में बड़ा फ़र्क होता है। खारियां कैंट में 2 लूप लाइनें हैं और एक मेन लाइन है। मेन लाइन पे स्लीपर अच्छे होते हैं, उसका सब कुछ जो है वो मेंटेन किया जाता है, लेकिन लूप लाइन बेचारी को कोई तवज्जो नहीं देता, इसलिए लूप लाइन की स्पीड भी बहुत कम होती है और अक्सर गाड़ियों की टेलमेंट भी लूप लाइन पे होती है। ये आप देख रहे हैं कि कितना ज़बरदस्त अंग्रेज आकर गए थे। बड़े लेंथी जो है वो प्लेटफार्म है दोनों साइडों पे। ये आर्मी मूवमेंट के लिए इस्तेमाल होता है और ये कैंट बड़ा इम्पोर्टेंट जो है वो रेलवे स्टेशन। जी ये दोस्तों आप देख रहे हैं कि सर सैयद एक्सप्रेस खड़ी है लूप लाइन। दोस्तों ये देखें कि ये सर सैयद एक्सप्रेस खड़ी है और जो ग्रीन लाइन सामने से जाहिर हो रही है, अभी उसकी लाइट नज़र आ रही है। ये सर सैयद एक्सप्रेस का स्टाफ जो है, पैसेंजर नहीं है बल्कि स्टाफ सर सैयद एक्सप्रेस का जो प्राइवेट गाड़ी है वो अभी मेन लाइन के अंदर बैठा हुआ है। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि चले पैसेंजर तो बैठते हैं वो और चीज़ है, लेकिन जब स्टाफ इस तरह की हरकतें करता है तो फिर जो चीज़ है वो अच्छी बात नहीं है। पाकिस्तान रेलवे की सबसे वीआईपी ट्रेन ग्रीन लाइन अभी इस्लामाबाद से कराची की तरफ जा रही है और खारियां कैंट स्टेशन पे इसका जो है क्रॉस है सर सैयद एक्सप्रेस के साथ। सर सैयद एक्सप्रेस लूप लाइन पे खड़ी है, जबकि स्टेशन मास्टर साहब अब प्रोसीड करने के लिए आपको शायद नज़र आ रहे होंगे, और इंजन की लाइट तो काफ़ी देर से नज़र आ रही है और वो बहुत स्पीड के साथ जो है वो गाड़ी आ रही है। जी जनरल इलेक्ट्रिक का इंजन फिसल कर ड्राइवर आपस में एक दूसरे के साथ सलाम करते हुए और सर सैयद एक्सप्रेस लूप लाइन से जो है वो रवाना हो रही है। सर सैयद एक्सप्रेस तकरीबन आधा घंटा लेट है और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि सर सैयद एक्सप्रेस एक प्राइवेट गाड़ी है जिसमें राज कंपनी जो है वो हैंडल कर रही है, और ये लाहौर क्या कहते हैं कराची और रावलपिंडी के दरमियान चलने वाली प्राइवेट बेहतरीन गाड़ी है। ये आप देख रहे हैं कि ये खारियां कैंट स्टेशन की बिल्डिंग अंग्रेज़ दौर की बनी है। पुरानी बिल्डिंग कितना ज़बरदस्त वसी और कुशादा उसका जो है वो शेड बनाया गया था। लेकिन अब जो है ये वीरान है, कोई गाड़ी का स्टाफ नहीं है, तो सिर्फ क्रॉसिंग के लिए जो है यहाँ पे इस्तेमाल। ये देखें ये शेड है और इसमें क्या कहते हैं गुड्स के लिए जो है होता था, लेकिन अब जो है ये सारा कुछ वीरान पड़ा हुआ है। गाड़ी लूप लाइन से मेन लाइन पे जा रही है और लूप लाइन की स्पीड ऑलमोस्ट जो है वो 15 किलोमीटर होती है, बाद लूपों में जो है वो 8 किलोमीटर की स्पीड भी होती है।